हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन देसी मेडिसिन में। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कफ से छुटकारा कैसे पाएं। बहुत ही सरल एवं आसान उपाय हम आपको अपनी इस वीडियो के जरिए बताने जा रहे हैं। हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से देखें ताकि आपको सब अच्छे से समझ आ जाए कि आपने इस नुस्खे को कैसे तैयार करना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है। यह नुस्खा आपको बताने से पहले मैं दर्शकों से ये कहना चाहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन देसी मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही ज्ञानवर्धक नुस्खों की जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब हमारी इस वीडियो को ध्यान से देखें। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए तो सबसे पहले आपको सामग्री चाहिए। सामग्री आपके लिए काली मिर्च 2 चम्मच आपने लेनी है काली मिर्च, और 1 पीस अदरक का, जिसमें से कि 2 चम्मच अदरक का गुद्दा आराम से निकल जाए। तो अब इसको आप छीलने के पश्चात, जैसे कि आप देख रहे हैं छील रखी है हमने, इस प्रकार छीलने के पश्चात आप इसे कद्दूकस कर लेंगे। दो चम्मच आपने अदरक का पेस्ट लेना है, कद्दूकस किया हुआ। इसमें आपकी जो सामग्री तैयार होगी वो सामग्री आपकी तैयार होगी 2 दिन के लिए। ज़्यादा समय के लिए आपने तैयार करके नहीं रखनी, इसको आपने 2 दिन तक इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसके अंदर आप 2 गिलास काढ़ा तैयार करेंगे और इसका इस्तेमाल आप 2 दिन तक कर सकते हैं। इस प्रकार अदरक कद्दूकस करने के बाद अब आप जो एक काली मिर्च है, काली मिर्च को मिक्सी में अच्छे से बारीक पीस लेंगे। 2 चम्मच आपने काली मिर्च को अच्छे से बारीक पीसना है। मिक्सर में डालकर आपने इसको अच्छे से बारीक पीस लेना है। जब अच्छे से बारीक पाउडर बन जाए इसका, तब आप मिक्सर से इसे निकाल लेंगे। चाहे तो इसे आप गोल दस्ते में, माम दस्ते में, किसी भी चीज़ में भी बारीक पाउडर की तरह बना सकते हैं। अगर आपके पास माम दस्ता डोल छोटा नहीं है तो आप मिक्सर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार बिल्कुल अच्छे से बारीक आपने पाउडर तैयार कर लेना है। ये पाउडर बारीक तैयार कर लिया। इस प्रकार आपने पाउडर बारीक तैयार कर लेना है। अब इसको आपने क्या करना है, यह हमारी इस पूरी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। हमारी इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखते रहें ताकि आपको सब अच्छे से समझ आ जाए कि आपने इस नुस्खे को कैसे तैयार करना है और इसका कैसे इस्तेमाल करना है। अब एक आप बड़ा बर्तन ले लें जिसके अंदर कि आप 1 गिलास पानी डाल लें। अगर आप 2 दिन का सामग्री बनाना चाहते हैं तो आप 2 गिलास डाल लें। अगर आप 1 दिन में इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप 1 गिलास पानी डाल लें। और अब इसके अंदर 1 चम्मच आप अदरक का पेस्ट जो आपने तैयार किया था, 1 चम्मच आप अदरक का पेस्ट डाल लें। अगर आप 2 दिन की सामग्री तैयार कर रहे हैं तो आप 2 चम्मच अदरक का पेस्ट डालेंगे। और अब इसके अंदर आप आधा चम्मच जो कि काली मिर्च का पाउडर तैयार किया था, आधा चम्मच आप काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। और अब आप इसे मध्यम आंच पर गर्म करने के लिए रख देंगे। इसे आपने तेज आंच पर गर्म नहीं करना, सिर्फ मध्यम आंच पर ही आपने गर्म करना है। ये थोड़े ही समय में आपको पानी उबलता हुआ नजर आएगा। जब पानी अच्छे से उबल जाएगा तो ये काली मिर्च और अदरक का रस सारा पानी के अंदर निकल जाएगा। तो फिर इस पानी को आप छान कर अलग से रख लेंगे और उस पानी का सेवन आप
सुबह शाम 2 समय करें। आधा कप आप सुबह के समय पी लें और आधा कप आप शाम के समय। पानी आपने गरम गरम ही इसका सेवन करना है। ज़्यादा गर्म ना हो, ना ज़्यादा ठंडा हो। बिल्कुल ज़्यादा गर्म पे आपसे पिया नहीं जाएगा। जैसे आप चाय पीते हैं, यानी कि हल्की गुनगुनी, उसी प्रकार आप गर्म पानी पिए। यह आपने काढ़े का सेवन दिन में 2 बार अवश्य करना है। 1 कप सुबह और 1 कप शाम को। कुछ ही दिनों के अंदर आप खुद देखेंगे कि 2 से 3 दिन के बाद में ही आपके अंदर जितना भी कफ जमा हुआ था, सब कफ आपका बाहर आ जाएगा और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, बताने के लिए हमारे चैनल पर कमेंट करें, लाइक करें और हमारी इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपके ज़रिए औरों को भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में इसी तरह किसी अन्य नुस्खे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।